यहाँ पर बैठे हैं, किनको पता है कि हम कौन है? हाथ उठाएंगे। नहीं पता? हाँ बताइए। ठीक है, जो जवाब था दिया आपने। और कोई भी जवाब देंगे? हाँ जी। और किनके पास क्या जवाब है? हम कौन है सवाल है, अपने आप से पूछ रहे हैं और बता रहे हैं, दूसरे के बारे में नहीं बताना, सबको अपने बारे में बताना है कि हम कौन है। तो कोई जवाब देंगे? चलिए जान लीजिए, हम सब सिर्फ एक आत्मा है। क्या है? आत्मा। हम कौन है? आत्मा। और जो यहां बैठे हैं वो कौन है? शरीर। क्या है? शरीर। आत्मा का दूसरा नाम है गाड़ी, ड्राइवर। हम क्या है? ड्राइवर। और गाड़ी हमारी कहाँ है? क्लियर? यस। गाड़ी हमारा शरीर है और हम कौन है? आत्मा। आत्मा इस शरीर को चलाता है। जितने दिनों तक आकर कोई आकर गरीब बन के रह जाता है, कोई अमीर बन जाता है, कोई महान बन जाता है, कोई भगवान बन जाता है। ऐसा सच है कि नहीं? जन्म के टाइम में कोई खराब इंसान आता है? किसी की आत्मा खराब आती है? किसी का शरीर खराब आता है? सुना है कभी कि जन्म लिया था उसको कैंसर था? कि सुना कभी अपने? जन्म से ही कोई शुगर था? जन्म से कोई नशाबाज था? जन्म से कोई बुरा इंसान था? नहीं ना। इसका मतलब जब हम लोग आए थे तो सब एक ही जैसे थे। कैसे थे? एक ही जैसे। जैसा माहौल मिला, जैसी परिस्थिति रही, वैसे रंग में हम रंग गए। अब आप लोगों से दूसरा सवाल, सबसे बड़ा नशा इस दुनिया में कौन सा है? अगर नशा ही करना है तो नशा क्यों नहीं करेंगे? नशा के बिना तो जीवन चलेगा नहीं। तो फिर सबसे बड़ा नशा कौन सा है? कोई बताइए। अन्न का। हाँ जी, अन्न का भोजन। चलिए क्लैपिंग कर दीजिए उनके लिए। आप हाथ उठाइए, जो बोला था आपने। वजह से हमारा शरीर चलता है। आपने भी बहुत अच्छा बोला। सुनिए, अन्न की वजह से क्या चलता है? शरीर। इसलिए हमारा शरीर का नशा है। हाँ सर बीच बीच में आते जाइएगा। बिल्कुल बिल्कुल सर, क्यों नहीं। लेकिन हम कौन है? शरीर है कि आत्मा है? आत्मा। आत्मा को क्या चाहिए? आत्मा को तो अन्न नहीं चाहिए। अन्न किसको चाहिए? शरीर को। फिर आत्मा को क्या चाहिए? आत्मा के हिसाब से सोचे तो सबसे बड़ा नशा कौन सा है? एक, हाँ बोलिए, बताइए। आत्मा का एक ही नशा है, कामयाबी का। किसका? कामयाबी का, सक्सेस। आत्मा क्या चाहता है? मैं सफल जीवन जीऊं। क्या चाहता है? सफल जीवन जीऊं। और जिस इंसान के पास सफलता है उसको किसी और नशे की जरूरत नहीं। जिस इंसान की सफलता किसमें था? किसी को कार चाहिए था, वो उसका सपना था। किसी को अच्छा मकान चाहिए था, उसका सपना था। किसी को हंसी खुशी परिवार चाहिए था, उसका सपना था। जब वो नहीं पूरा हुआ तो दुखी होकर एक इंसान कुछ न कुछ अपने अपने रास्ते पकड़ लिए। ऐसा ही है? छोटा नशा कब करता है एक इंसान? जब उसको बड़ा नशा ना मिले। अगर हम लोगों को बड़ा नशा मिल जाए तो छोटा नशा करने की जरूरत है? तो यही तो बोलता है कि क्या खाने में मजा आता है, क्या पीने में मजा आता है। यही बोलता है ना, शरीर बोलता है। चलिए, तो आज हम इस बात को समझेंगे कि पूरा जीवन हम लोग आज यहाँ पर आए हैं, क्या लेने आए हैं और क्या देने आए हैं। एक शब्दों में लिख देता हूं, हम लोग यहाँ पर आज से समृद्ध जीवन की खोज करेंगे। क्या करेंगे? समृद्ध जीवन की खोज। हाँ, समृद्ध जीवन की खोज सबको होती है। आज शायद आपको इसका एक रास्ता मिल जाए। क्या मिल जाए? रास्ता। जिनको चलना होगा उनका वेलकम, और जिनको नहीं चलना होगा भीड़ कम। क्या समझे? इस समृद्ध जीवन के लिए की ओर जिनको चलना होगा उनका वेलकम है, स्वागत है। क्या है? स्वागत। आज जिनको नहीं चलना होगा वो जरूर नहीं। आगे बढ़े। यस सर। ऐसा कोई आदमी है जो शरीर के बिना सुख भोग सकता है, मौज मस्ती कर सकता है, किसी को सुख पहुंचा सकता है, अपना नाम कमा सकता है? इसका मतलब है आत्मा कितना भी अमर हो पर शरीर के बिना वो कुछ भी नहीं कर सकती। इसका मतलब जिस शरीर में आत्मा रहती है वो शरीर ही नहीं है, वो गाड़ी नहीं है, वो एक मंदिर है। क्या है? मंदिर। अब देखना यह है कि हम इस मंदिर से